दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे रेन लिली के प्लांट की केयर करनी। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके बताना कि वीडियो कैसा लगा। शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। ये मेरा रेन लिली का पौधा जो मैंने 2 महीने पहले लगाया था। मैंने जब रेन लिली का पौधा लगाया था तब मेरे पास इसका एक ही पौधा था, पर अभी ये मल्टीप्लाई होकर 5-6 पौधे बन गए। मैंने इस पौधे को ज़मीन में लगाया है क्योंकि ज़मीन में इस पौधे की रूट ज़्यादा फैलेगी और उतना ही ज़्यादा ये रेन लिली का पौधा ग्रो करेगा। रेन लिली के पौधे में ज़्यादा फ्लावरिंग के लिए आप इस पौधे को जहाँ धूप आती है वहाँ लगाइए। अगर आप रेन लिली का प्लांट गमले में लगाते हो तो आप गमले को जहाँ धूप आती है वहाँ रखिए और जहाँ बारिश का पानी इस पौधे को मिल सके उस जगह पर आप गमले को रखिए, जिससे आपके रेन लिली के प्लांट में ज़्यादा फ्लावरिंग होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग अ वीडियो।